ये डायफ्राम बेल भी बन जाएगी। अब आप पूछेंगे कैसे कि इस डायफ्राम को डायफ्राम बनाना तो कैसे पॉसिबल है, इस डायफ्राम को बेल बनाना तो कैसे पॉसिबल है। देखिए कभी आपने किसी कार्डियोलॉजिस्ट को प्रीकॉर्डियम ऑस्कुलेट करते हुए देखा आपने, तो वो इस स्टेथोस्कोप को कहाँ से पकड़ते हैं, यहाँ से या इसी ट्यूब से। जब ट्यूब से पकड़ के लाइटली यहाँ प्लेस करते हैं ना, ट्यूब से पकड़ के जिन्हें ये ट्यूब से पकड़ा और लाइटली इसने प्रीकॉर्डियम पे प्लेस किया, तो ये क्या होगा, ये बेल होगी। जब भी आप इसकी ट्यूब को लाइटली यहाँ से होल्ड करके इसको प्लेस करेंगे तो ये आपकी बेल होगी। जब आपका कार्डियोलॉजिस्ट इसको स्टेथोस्कोप के ऊपर रख के ऊपर हाथ से प्रेस करेगा तो ये डायफ्राम बन जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया आपको, यानी कि इसी डायफ्राम को आप डायफ्राम भी बना सकते हैं, इसी डायफ्राम को बेल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। जब आप इसको डायफ्राम को लाइटली प्रीकॉर्डियम के किसी ऑस्कल्टेटरी एरिया पे जेंटली प्रेस करेंगे विदाउट अप्लाइंग एनी प्रेशर, फिर ये क्या होगा, फिर ये बेल होगी। और जब इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई कर देंगे तो फिर क्या होगा, फिर ये डायफ्राम बन जाएगा। तो ये कभी जो एक्सपीरियंस कार्डियोलॉजिस्ट जब उनको प्रीकॉर्डियम को ऑस्कल्टेट करेगा तो आप देखेंगे ये प्लेस कैसे कर रहे हैं। लेकिन अगर आप अच्छा डॉक्टर बनना चाहते हैं, जितने अच्छे ऑब्जर्वर होंगे ना उतने अच्छे डॉक्टर बनेंगे। लेकिन किसी भी प्रोफेशन के अंदर आप अगर एक्सेल करना चाहते हैं, पहले अच्छे ऑब्जर्वर बनना होगा। ठीक है, पहले आप हर किसी अच्छे कंसल्टेंट को काम करता हुआ देखिए, आप सर्जरी करता हुआ देखिए, आप उनको ऑब्जर्व करें कि कैसे वो परफॉर्म करते हैं। जितने अच्छे ऑब्जर्वर होंगे उतने ही अच्छे आप आगे गाइड बनेंगे। आप तो अगर आपकी ऑब्जर्वेशन अच्छी नहीं होगी तो फिर आप इतना अच्छा बड़े बड़े प्रोफेसर के साथ रह के भी आप कुछ नहीं सीख पाएंगे आप। तो इसलिए जब कभी कोई एक्सपीरियंस कार्डियोलॉजी या फिजिशियन के पास ये स्टेथोस्कोप प्रीकॉर्डियम को ऑस्कल्टेट कर तो देखें ये प्लेस कैसे कर रहे हैं। अगर जस्ट ट्यूब से पकड़ के जस्ट वैसे ही लाइटली प्लेस कर रहे हैं तो समझें कि इसने इस डायफ्राम को बेल में कन्वर्ट कर दिए। और जब इस डायफ्राम को ऊपर प्लेस के ऊपर प्रेशर अप्लाई करें तो समझें इसको डायफ्राम में कन्वर्ट कर दिए। पॉइंट क्लियर हो गया। तो बस ये डिफरेंस है। अब इस बेसलाइन नॉलेज के साथ हम हार्ड साउंड स्टार्ट करेंगे। ये आपका बेसलाइन नॉलेज है। अब इस बेसलाइन नॉलेज के साथ हम नॉर्मल प्लस एब्नॉर्मल हार्ड साउंड को स्टार्ट करेंगे। इसमें कहीं कन्फ्यूजन तो नहीं आपको। अब हम स्टार्ट करते हैं नॉर्मल प्लस एब्नॉर्मल हार्ड साउंड। हेडिंग दीजिए हार्ड साउंड्स। देखिए जो हार्ड साउंड्स हैं कैन बी ऑफ टू टाइप्स, कैन बी नॉर्मल, कैन बी एबनॉर्मल। हार्ड साउंड कैन बी नॉर्मल, कैन बी एबनॉर्मल। अगर आपसे नॉर्मल हार्ड साउंड की बात कीजिए तो आप कहेंगे कैन बी S1, S2, S3, S4। और अगर आपसे एबनॉर्मल हार्ड साउंड की बात कीजिए तो आप कहेंगे S3, S4। S3, S4 कैन बी नॉर्मल, S3, S4 कैन बी एबनॉर्मल। ये नॉर्मल कब होगी, एबनॉर्मल का भी दो पे बात करेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो एबनॉर्मल हार्ड साउंड है कहें क्लिक, स्नैप, पेरिकार्डियल नॉक, पेरिकार्डियल रब, और लास्ट में मर्मर्स। ये आपकी नॉर्मल वो आपकी एबनॉर्मल हार्ड साउंड्स है। नॉर्मल प्लस एबनॉर्मल हार्ड साउंड्स, ठीक है। वन बाय वन स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे S1 हार्ड साउंड की। रिकॉर्डिंग में रेस कर दूं मैं। देखिए ये आपके पास राइट हार्ट, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल,
देखिए हमने स्टार्ट करनी है S1 हार्ट सॉन्ग। क्या कुछ जानते हैं इसके बारे में? प्रोड्यूस्ड बाय द क्लोजर ऑफ माइटल एंड ट्राइकस्पिड वेल। लिख लीजिए। बाय द क्लोजर ऑफ माइटल ब्रैकेट में लिखिए मेन कंपोनेंट, ट्राइकस्पिड वेल्व ड्यूरिंग, जी क्या लिखें, ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज। तो ये इसके बारे में S1 हार्ट सॉन्ग के बारे में। तो यहाँ से आपने अंडरस्टैंड कर लिया S1 हार्ट सॉन्ग में 2 कंपोनेंट्स है, माइटल कंपोनेंट भी और ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। लेकिन मेन कंपोनेंट कौन सा वाला है? माइटल कंपोनेंट। इसलिए अगर आपसे कहा जाए S1 हार्ट सॉन्ग को बेस्ट ऑस्कल्टेट करके, तो बताएं कहाँ पे ऑस्कल्टेट करेंगे? एपेक्स ऑफ द हार्ट पे। और एपेक्स ऑफ द हार्ट पे ऑस्कल्टेटिव एरिया कौन सा होगा? माइटल एरिया। माइटल एरिया कहाँ होगा? लेफ्ट थर्ड फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, जस्ट मिडल टू मिड क्लेविकुलर लाइन। ठीक है, तो यह आपने अंडरस्टैंड कर। तो S1 हार्ट सॉन्ग का मेन जो कंपोनेंट वो माइटल कंपोनेंट। ठीक है, और ये सिस्टली के फर्स्ट फेज में ऑस्कल्टेट होगी, सिस्टोलिक हार्ट सॉन्ग। ठीक है, तो लिख लीजिए अब बेस्ट ऑस्कल्टेटेड एट माइटल एरिया, बेस्ट ऑस्कल्टेटेड एट माइटल एरिया। माइटल component and tricuspid area and tricuspid area, यानी tricuspid component। ट्राइकस्पिड कंपोनेंट। ठीक है, और देखिए आप जानते हैं जो माइटल एरिया है, इसी को हम एपेक्स ऑफ द हार्ट भी कहते हैं। इसी को हम एपेक्स ऑफ द हार्ट भी कहते हैं। तो अगर आपसे कहा जाए S1 हार्ट सॉन्ग के माइटल कंपोनेंट को बेस्ट ऑस्कल्टेट कर दो, आप इस तरह उसको कहोगे एपेक्स ऑफ द हार्ट या माइटल एरिया पे। S1 हार्ट सॉन्ग के अगर आपने ट्राइकस्पिड कंपोनेंट को बेस्ट ऑस्कल्टेट करना, उस तरह उसको कहोगे आपके ट्राइकस्पिड एरिया पे। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करेंगे एब्नॉर्मलिटीज ऑफ S1 हार्ट सॉन्ग। एब्नॉर्मलिटीज ऑफ S1 हार्ट सॉन्ग, और क्या ये S1 हार्ट सॉन्ग के 2 कंपोनेंट, क्या इसमें स्प्रेडिंग होगी? तो देखिए स्प्रेडिंग ऑफ S1 इज अनकॉमन। स्प्रेडिंग ऑफ S1 इज अनकॉमन। तो स्प्रेडिंग ऑफ S1 इज अनकॉमन। अब हम बात करेंगे S1 हार्ट सॉन्ग की एब्नॉर्मलिटीज के बारे में। ये एरियाज कर दो सब कुछ। Abnormalities of S1 heart song। S1 heart song can be loud, can be soft, can be of variable intensity। ये 3 abnormalities हैं S1 heart song। S1 heart song can be loud, can be soft, can be of variable intensity। देखिए जो S1 heart song का मेन कंपोनेंट कौन सा वाला है? माइटल या ट्राइकस्पिड? माइटल। तो उसी की एब्नॉर्मलिटी की वजह से आपको ये सॉफ्ट लाउड और वेरिएबल इंटेंसिटी मिलेगी। अब और से देखें, ये आपका जो माइटल वेल्व है, ये मैंने क्या काम किया इसके साथ, और से देख के बताना क्या किया इसमें, स्टीनोस करके। देखिए जब इसको आप स्टीनोस करेंगे, क्या एट्रियस से ब्लड कम्प्लीटली वेंट्रिकल में एंटर हो पाएगा? अगर आप इसको स्टीनोस करेंगे तो आपका एट्रियस से जो ब्लड आपके वेंट्रिकल में है वो कम्प्लीटली एम्प्टी नहीं हो पाएगा। तो कुछ ब्लड आपके एटीएम में रहेगा ना,
और जब कुछ ब्लड एटीएम में तो एटीएम में प्रेशर थोड़ा सा हाई रहेगा आपका। इस हाई प्रेशर के अगेंस्ट जब आपका वेंट्रिकल कॉन्टैक्ट करके बताएंगे दोनों वेल्व आराम से क्लोज होंगे या जोर से क्लोज होंगे ना, तो साउंड कैसे सुनाई देगी? लाउड। एक तो ये पॉसिबिलिटी। दूसरी देखिए, अगर ये आपके माइट्रल वेल्व में सीवियर स्टेनोसिस हो तो सीवियर स्टेनोसिस में आपके वेल्व जो है कैल्सिफाई हो जाते हैं। जब कैल्सिफाई होंगे तो उससे हरकत भी नहीं हो रही होगी। जब उससे हरकत भी नहीं हो रही होगी तो बताएं क्या स्ट्राइक होगा ये आपस में? और जब ये स्ट्राइक नहीं हो तो क्या आवाज़ पैदा होगी? S1 कैसी होगी? सॉफ्ट। तो लिख लीजिए आप। तो लाउड कब मिलेगी आपको? माइल्ड माइट्रल स्टेनोसिस में, माइल्ड माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस। तो जब भी किसी को माइल्ड माइट्रल स्टेनोसिस होगा तो S1 विल बी लाउड, ठीक है। तो जब कभी किसी के एपेक्स ऑफ द हार्ट पे आप स्टेथोस्कोप को प्लेस करें आप और आपको आवाज़ सुनाई दे लुक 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 लुक, तो ये आपको लुक आपको लाउड सुनाई दे रही है, सॉफ्ट सुनाई दे रही है? लाउड सुनाई दे रही है। तो लाउड S1 कैन बी अ फीचर ऑफ माइल्ड माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस। और जब सीवियर स्टेनोसिस हो जाएगी, आपके जो माइट्रल वेल्व कैल्सिफाई हो जाएंगे, तो अब क्या हो जाएगा? ये मूव भी नहीं हो पा रहे होंगे, और जब मूव भी नहीं हो पा रहे होंगे स्ट्राइक नहीं करेंगे, और जब स्ट्राइक नहीं करेंगे तो कैसी आवाज़ होगी? बहुत सॉफ्ट से मिलेगी आपको, ठीक है। तो नेक्स्ट लिखिए, सॉफ्ट S1 विल बी बिकॉज ऑफ सीवियर माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस, ठीक है। तो जब भी सीवियर माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस होगी तो आपके स्टेनोटिक जो वेल्व हैं वो मूव नहीं कर पा रहे होंगे प्रॉपर्ली, उस प्रेशर के साथ स्ट्राइक नहीं करेंगे। जब प्रेशर के साथ स्ट्राइक नहीं करेंगे तो क्या होगा? आपको साउंड कम सुनाई देगी, इसको आप सॉफ्ट S1 कहेंगे आप। तो मुझे बताएं, किसी की प्रीकॉर्डियम ऑस्कल्टेट करें एपेक्स ऑफ द हार्ट पे और वहाँ पे अगर आवाज़ कम सुनाई दे रही हो तो इससे मुराद क्या है? मसला ज़्यादा ख़राब हो गया। आवाज़ ज़्यादा सुनाई दे रही है इसका मतलब क्या? मसला कम ख़राब। मसला ख़राब है लेकिन कम ख़राब है। इस पर मुबारिबा देनी बनती है, इस पर मुबारिबा देनी बिल्कुल नहीं बनती। लाउड S1 पे आप कहेंगे मुबारिक को मसला तो है लेकिन ख़राब इतना ज़्यादा नहीं है। और जब आवाज़ ना सुनाई दे रही हो, कम सुनाई दे रही हो, तो कहेंगे बहुत अफसोस की बात है, मसला है और बहुत ख़राब है, ठीक है। और वेरिएबल इंटेंसिटी क्या होगा? जब आप यहाँ स्टेथोस्कोप रखें तो आवाज़ कैसे सुनाई देगी? लुक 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 लुक। लुक की मैं अभी बात नहीं कर रहा, लुक की बात कर रहा हूँ। कभी लुक आपके इंक्रीज, कभी नॉर्मल, कभी डिक्रीज, यानी कि लुक कैन बी ऑफ वेरिएबल इंटेंसिटी। तो जब लुक आपकी S1 हार्ट साउंड वेरिएबल इंटेंसिटी को कभी लाउड सुनाई दे, कभी सॉफ्ट, कभी नॉर्मल, इसे कहेंगे S1 हार्ट साउंड ऑफ वेरिएबल इंटेंसिटी। ऐसा कब होगा वो भी लिख लीजिए आप। S1 heart sound of variable intensity can be seen in case of atrial fibrillation और इसके अलावा complete third degree heart block, complete third degree heart block। तो atrial fibrillation में और complete third degree heart block में क्या मिलेगा आपको? S1 हार्ट साउंड वेरिएबल इंटेंसिटी की मिलेगी आपको। तो S1 हार्ट साउंड हमने कंप्लीट कर ली। हम बात करेंगे S2 हार्ट साउंड के बारे में। हेडिंग दीजिए S2 हार्ट साउंड। S2 हार्ट साउंड। अब S2 हार्ट साउंड के बारे में क्या लिखेंगे? जिस तरह से आपने S1 हार्ट साउंड को डिस्क्राइब किया था वैसे इसको डिस्क्राइब कीजिए। क्या कहेंगे आप? इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू स्ट्राइकिंग ऑफ एओर्टिक एंड पल्मोनिक वेल्व। लिख लीजिए ड्यूरिंग रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। लिख लीजिए आप प्रोड्यूस्ड ड्यू टू closure of produced due to closure of aortic बकर भी भेजेंगे। produced due to closure of aortic and pulmonic valve during जी
ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज। ठीक है, यानी कि S2 हार्ट स्ट्रोक में भी दो कंपोनेंट्स हैं, एक को आप एओटिक कंपोनेंट कहेंगे, एओटिक कंपोनेंट ऑफ S2, और इसको कहेंगे पल्मोनिक कंपोनेंट ऑफ S2। इसको आप A2 कहेंगे आप, और इसको आप P2 कहेंगे आप। ठीक है, देखिए ये A2 P2 ऑस्किलेटरी एरियाज नहीं है, देखिए ऑस्किलेटरी एरिया था सिंबल P और A1 P और A2, देखिए वहाँ P2 नहीं लिखा था आपने। ठीक है, जस्ट फोन पड़ा वो मेरे पास है फ्रेंड को। आपने ऑस्किलेटरी एरिया पे जो वहाँ मेंशन किया था, आप नोट करें, वहाँ पे आपने P और A2 मेंशन किया था, वो ऑस्किलेटरी एरियाज हैं। ये है S2 हार्ट स्ट्रोक के दो कंपोनेंट्स। यहाँ पे A2 से मुराद के एओटिक कंपोनेंट ऑफ S2, और वहाँ P2 से मुराद के, यहाँ A2 से मुराद ये A2 ऑस्किलेटरी एरिया नहीं है, वहाँ P2 से मुराद पल्मोनिक एरिया नहीं है, वो P2 क्या आपके पास, वो P2 आपका सेकंड हार्ट साउंड है, यहाँ पे 2 सेकंड हार्ट साउंड है। तो सेकंड हार्ट साउंड के दो कंपोनेंट्स हैं, A2 कंपोनेंट एंड P2 कंपोनेंट। तो कहीं लिखा हो जी A2 कंपोनेंट ऑफ S2 से मुराद क्या होगा, जो एओटिक वेल के क्लोजर से आ रहे हैं, और P2 कंपोनेंट ऑफ S2 से मुराद क्या होगा, जो पल्मोनिक वेल के क्लोजर से आपको आवाज सुनाई देगी। पॉइंट क्लियर हो गया? अगर आपने A2 कंपोनेंट को बेस्ट ऑस्किलेट करना हो तो ये बेस्ट ऑस्किलेट कहाँ होगा, A1 ऑस्किलेटरी एरिया पे। P2 आपने कंपोनेंट को बेस्ट ऑस्किलेट करना हो, बेस्ट ऑस्किलेट कहाँ होगा, पल्मोनिक ऑस्किलेटरी एरिया पे। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? तो ये आप लिख लीजिए, ये A1 ऑस्किलेटरी एरिया है, और ये आपका पल्मोनिक ऑस्किलेटरी एरिया है। ठीक है, तो जब भी स्टेथोस्कोप आपकी यहाँ पे होगी तो यहाँ पे बेस्ट ऑस्किलेट क्या होगा, A2 कंपोनेंट ऑफ S2। जब स्टेथोस्कोप आपकी यहाँ होगी तो यहाँ बेस्ट ऑस्किलेट क्या होगा, P2 कंपोनेंट ऑफ S2। पॉइंट क्लियर हो गया? यहाँ कंफ्यूजन तो नहीं किसी किस्म के आप लोगों को? कंटिन्यू करो आप। नेक्स्ट कहते हैं स्प्रेडिंग ऑफ S2 इज कॉमन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। Spreading of S2 is common. Spreading of S2 is common during inspiration. और नेक्स्ट क्या लिखेंगे आप? Spreading of S2 is common during inspiration in which A2 component will be oscillated first, then P2. है कि इसमें स्प्रेडिंग ऑफ S2 इज कॉमन विल बी कॉमन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। कल डिस्कस किया था ना आपने कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन आपका जो वीनस रिटर्न है यहाँ पे ज़्यादा होगा, वहाँ पे कम होगा। ये पहले क्लोज करिए, बाद में क्लोज करिए। एओटिक कंपोनेंट पहले ऑस्किलेट होगा, पल्मोनिक कंपोनेंट बाद में ऑस्किलेट होगा। इसी को आप यूजुअल स्प्रेडिंग आप कहते हैं, तो इसको आप यूजुअल स्प्रेडिंग कहेंगे आप। तो अगर आपसे कहे यूजुअल स्प्रेडिंग ऑफ S2 विल बी सेम ड्यूरिंग इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, तो आंसर क्या होगा, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, जिसमें क्या होगा, A2 पहले सुनाई देगा और P2 बाद में सुनाई देगा। ठीक है, और नेक्स्ट अगेन इट विल डिसअपीयर, it will disappear during expiration. It will disappear during expiration. So spreading of S2 will disappear during expiration. तो स्प्रेडिंग ऑफ S2 विल बी कॉमन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन और इट विल डिसअपीयर ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। अब हम बात करेंगे एब्नॉर्मलिटीज ऑफ S2 हार्ट साउंड के बारे में। सो एब्नॉर्मलिटीज ऑफ S2 हार्ट साउंड।
तो आपने S2 हार्ट साउंड की अगर आपने एओर्टिक एरिया को आपने एओर्टिक कॉम्पोनेंट को बेस्ट ऑस्कुलेट करना तो A1 ऑस्कुलेटरी एरिया पे, पल्मोनिक कॉम्पोनेंट को बेस्ट ऑस्कुलेट करना तो पल्मोनिक एरिया पे बेस्ट ऑस्कुलेट होगा। यानी कि अदर वर्ड यू कैन से S2 हार्ट साउंड विल बी ऑस्कुलेटेड एट बेस ऑफ द हार्ट। लिख लीजिए ऑस्कुलेटेड एट बेस ऑफ द हार्ट। और बेस ऑफ द हार्ट में क्या आपके पास A1 प्लस पल्मोनिक एरियाज, A1 और पल्मोनिक एरियाज को आप बेस ऑफ द हार्ट कहते हैं, और यहाँ पे आपको S2 हार्ट साउंड बेस्ट ऑस्कुलेटेड होगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे एब्नॉर्मलिटीज ऑफ S2 हार्ट साउंड। देखिए आप जानते हैं S2 हार्ट साउंड के दो कॉम्पोनेंट्स, एओर्टिक इसको आप A2 कहते हैं, और पल्मोनिक इसको P2 कहते हैं। देखिए जो एओर्टिक कंपोनेंट इसके दो एब्नॉर्मलिटीज हैं, कैन बी सॉफ्ट कैन बी लाउड। पल्मोनिक भी दो एब्नॉर्मलिटीज हैं, कैन बी सॉफ्ट कैन बी लाउड। यानी कि एओर्टिक कंपोनेंट ऑफ S2 कैन बी सॉफ्ट कैन बी लाउड, पल्मोनिक कंपोनेंट ऑफ S2 कैन बी सॉफ्ट कैन बी लाउड। ठीक है। अब देखें